मैं रोज ब्रश करता हूँ, फिर भी दांत पीले क्यों दिखते हैं? कहीं मैं सबसे बड़ी गलती तो नहीं कर रहा? मैं हूँ नीम। मैं दांतों के अंदर छुपे कीटाणुओं को साफ करता हूँ, मसूड़ों को मजबूत बनाता हूँ और मुंह की बदबू दूर करता हूँ। मैं हूँ नारियल का तेल। मुझे हल्दी के साथ मिलाओ, दांतों पर लगाओ और गंदगी को जड़ से साफ करो। मैं हूँ बेकिंग सोडा। गंदगी और पीलापन हटाता हूँ, पर ज्यादा इस्तेमाल नुकसानदेह हो सकता है। साफ दांत सिर्फ मुस्कान नहीं, खुद पर भरोसा भी बढ़ाते हैं।